द अर्थ वॉज ग्रीन, द स्काई वॉज ब्लू। धरती हरी थी, आसमान नीला था। ये पंक्ति में कवि प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करती है, जिसमें ताजगी और जीवन का एहसास होता है। आई सॉ एंड हर्ड वन सनी मॉर्न। मैंने एक धूप भरी सुबह देखा और सुना। कवि एक सुहावनी सुबह का अनुभव कर रहा है, जहां वह चारों ओर की आवाजें सुनता है। अ स्काईलार्क हंग बिटवीन द टू। एक स्काईलार्क दोनों के बीच में लटक रहा था। ये पक्षी हरे खेत और नीले आसमान के बीच उड़ता हुआ प्रतीत होता है। अ सिंगिंग स्पेक अबव द कॉर्न। एक गाता हुआ बिंदु मक्का के ऊपर। स्काईलार्क को एक छोटे से बिंदु के रूप में दर्शाया गया है, जो उसके मधुर गाने को बताता है। अ सिंगल स्टेज बिलो इन गे अकॉर्ड। नीचे एकल मंच पर, खुशियों के साथ। एकल मंच का अर्थ है कि धरती एक प्राकृतिक प्रदर्शन स्थल है, जहां सब कुछ खुशियों में एकाकार है। सफेद तितलियों का नृत्य एक खुशी और जीवन का प्रतीक है। व्हाइट बटरफ्लाइज डांस्ड ऑन द विंग। सफेद तितलियां पंखों पर नाच रही थीं। तितलियां खुशी से उड़ रही हैं, जो दृश्य को जीवंत बनाती है। एंड स्टिल द सिंगिंग स्काईलार्क सोर्ड टू सिंग। और फिर भी गाता हुआ स्काईलार्क उड़ता रहा। स्काईलार्क अपनी मधुर आवाज के साथ ऊंचाई पर उड़ता है। एंड साइलेंट सैंक एंड सोर्ड टू सिंग। और चुपचाप नीचे आया और फिर गाने के लिए ऊंचा उड़ गया। पक्षी कभी चुप होता है और फिर से गाना गाने के लिए ऊंचा उड़ता है। द कॉर्नफील्ड स्ट्रेच्ड अ टेंडर ग्रीन। मक्के का खेत एक नाजुक हरी चादर की तरह फैला हुआ था। टू राइट एंड लेफ्ट बिसाइड माई वॉक्स। मेरे चलने के रास्ते के दाएं और बाईं ओर। कभी अपने चारों ओर के दृश्य का आनंद लेता है। आई न्यू ही हैड अ नेस्ट अनसीन। मुझे पता था कि उसका एक अदृश्य घोंसला है। कवि जानता है कि स्काईलार्क का घोंसला है, लेकिन वह उसे नहीं देख पाता। समवेयर अमॉन्ग द मिलियन स्टॉक्स। लाखों तनों के बीच कहीं। यह दिखाता है कि घोंसला एक बड़ी संख्या में पौधों के बीच छिपा हुआ है। एंड एज आई पॉज टू हियर हिज सॉन्ग। और जब मैंने उसके गाने को सुनने के लिए रुकावट डाली। कवि उसके गाने को सुनने के लिए कुछ समय रुकता है। वाइल स्विफ्ट द सनी मोमेंट्स स्लिड। जबकि तेजी से धूप वाले क्षण फिसलते गए। समय तेजी से बीत रहा है, लेकिन कवि उस क्षण का आनंद लेता है। परहैप्स हिज मेट सैट लिसनिंग लॉन्ग। शायद उसकी साथी लंबे समय तक सुनती रही। यह दर्शाता है कि स्काईलार्क की साथी भी उसका गाना सुन रही थी। एंड लिस्टेंड लॉन्गर देन आई डिड। और उसने मुझसे ज्यादा समय तक सुना। कविता का कुल सार यह है कि प्राकृतिक सौंदर्य और प्रेम के छोटे छोटे क्षण हमारे जीवन को समृद्ध करते हैं, और हमें अपनी चारों ओर की दुनिया में ध्यान देना चाहिए।